वालेकुम दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक होंगे और खुश होंगे जी दोस्तों जो रेसिपी मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ वो है जी करेले गोश्त की रेसिपी जो कि ट्रेडिशनल रेसिपी है हर घर में बनती है और आज आपको मैं इस वीडियो में बताने जा रही हूँ करेले की कड़वाहट खत्म करने का सबसे बड़ा रास्ता तो चले वीडियो को शुरू करते हैं यहाँ पर मैंने सब्ज़ मिर्चें ली हैं प्याज लिया है और टमाटर लिए हैं सब्ज़ मिर्चें हैं जी तकरीबन आठ अद् हैं और टमाटर प्याज हैं तकरीबन मीडियम इस तरह चॉप कर लिए और टमाटर भी इस तरह हम बड़े बड़े काट लिए तीन द, तीन से चार मेरे पास प्याज थे जिसको मैंने मीडियम थे उनको मैंने इस तरह बड़ा बड़ा काट लिया अब हम इसको चॉपर में डालकर चॉप करके पेस्ट तैयार कर लेंगे जैसे ही प्याज पेस्ट की सूरत में आएगा तो हम इसमें नेक्स्ट चीज़ को ऐड कर देंगे इससे क्या होगा हमें पानी नहीं डालना पड़ेगा और ये ये पेस्ट बहुत फाइन सा तैयार हो जाएगा अब हम इसमें ऐड करेंगे जी सब्ब मिर्चें जो कि हैं आज अदद मीडियम साइज़ की आप लोग कम ज़्यादा अपने फ्लेवर के अकॉर्डिंग स्पाइस को कर सकते हैं जैसे ही सब्ब मिर्चें भी पेस्ट हो जाएंगी इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर टमाटर भी मैंने लिए हैं तकरीबन तीन मीडियम लिए हैं आ, इनको भी मैंने बड़ा बड़ा काट लिया क्योंकि पेस्ट ही बनाना है तो इसलिए इसको भी मैंने बड़े बड़े स्लाइस में काट लिया चले जी अब इसको भी पेस्ट बनाकर जल्दी से फिर हम अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं तो जी दोस्तों ये हमारा पेस्ट हो गया रेडी और यहाँ पर मैंने लिया है लहसन पेस्ट तकरीबन वन टी भर के अब हम लेंगे जी एक कुकर प्रेशर कुकर लेंगे उसमें मैंने लिया है जी मटन का गोश्त मतलब बकरे का गोश्त लिया है जी वन के वो हम इसमें डाल देंगे आप लोग चाहें तो इसको चिकन में भी बना सकते हैं चिकन में बनाएंगे तकरीबन यही मेथड होगा कुछ चेंज नहीं होगा बस चिकन को ऐड करेंगे मटन की जगह पर जो मैंने पेस्ट तैयार किया था वो डाल दिया है इसमें नमक में डालूंगी जो टू टी आप लोग अपने फ्लेवर के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिएगा पिसा हुआ धनिया है जी टू टी स्पून जी अब हम इसको अच्छे से भून लेंगे जब तक के गोश्त कट पानी और जो हमने पेस्ट डाला है ये इसका पानी बिल्कुल अच्छे से ड्राई ना हो जाए तब तक हम इसको भुनेंगे जी दोस्तों आप देख सकते हैं कि पानी ड्राई होना शुरू हो चुका है पेस्ट में थिकनेस आनी स्टार्ट हो चुकी है और यहाँ पर जी पानी बिल्कुल ड्राई हो चुका है अब हम इसमें ऐड कर देंगे ऑयल वन कप आप लोग अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं ऑयल वन कप ऐड कर दिया है अब हम इसको गोश्त को इस ऑयल में अच्छे से भूनेंगे तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए आ, ये स्टेप जरूर फॉलो कीजिएगा इससे क्या होगा कि अगर जो गोश्त के अंदर एक खास किस्म की उसकी अपनी स्मेल होती है वो चली जाएगी ये वाला स्टेप फॉलो करने से कि गोश्त को सिंपल ऑयल में दो से तीन मिनट के लिए भूनना है उसके बाद हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे जिसमें हजी टू टीस्पून मैंने लिए हैं भर के रेड चिली पाउडर के हल्दी लेंगे हम वन टीस्पून और हम इसको कर देंगे जी अच्छे से मिक्स और इसकी अब हम करेंगे अच्छे से भुनाई सालन की भुनाई जितनी अच्छी होगी जितनी ज़्यादा अच्छी भुनाई की जाएगी उतना टेस्ट उभर के सालन में आता है इसलिए भुनाई बहुत अच्छे से कीजिएगा यहाँ पर जी मैंने अब इसमें ऐड कर दिया है तकरीबन डेढ़ लीटर पानी है क्योंकि मैंने वेट इसको प्रेशर लगाना है आप लोग अपने अकॉर्डिंग पानी को कम ज़्यादा कर सकते हैं कि गोश्त को आप लोगों ने कितनी देर का वेट लगाना है उस हिसाब से चले जी इसको हम लगा देते हैं तकरीबन पंद्रह मिनट का वेट और दूसरी साइड पर हम लोग अपने जो करेले हैं जिसको मैंने नमक लगा के काट कर बीज निकाल कर वॉश कर लिया है वो जी वन के जी मैंने करेले लिए थे और यहाँ पर मैंने ऑयल लिया है फ्राई के लिए जितना आपको फ्राई के लिए मुनासिब लगे जिसमें अच्छे से करेले फ्राई हो जाए इन पर प्यारा सा गोल्डन कलर आ जाए उतना आप ऑयल ले लें और इस तरह मैंने इनके स्लाइसिस किए नमक लगा के रखा है नमक लगा के रखने से क्या होता है और इसको ज़्यादा देर नमक लगा के रखने से इसकी कड़वाहट जाती है लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ कड़वाहट का टेस्ट आता है उसको कैसे ख़त्म करते हैं इस वीडियो को एंड तक देखिएगा इसमें उस चीज़ के बारे में भी मैं बताऊंगी किस चीज़ से इसकी कड़वाहट चली जाएगी चलें जी जितनी देर में हमारे करेले फ्राई होना शुरू हुए मैंने दूसरी तरफ से अपना जो गोश्त रखा हुआ था बॉयल होने के लिए गलने के लिए उसमें मैंने अब ऐड कर दिया है जी वन कप दही दही ऐड कर देंगे ये एक मेन इंग्रेडिएंट है इसकी कड़वाहट खत्म करने में जो हमारी मदद करेगा एक और इंग्रेडिएंट है जो हम बिल्कुल लास्ट पे ऐड करेंगे जी आप देख सकते हैं कि करेलों को कलर आना शुरू हो चुका है लाइट गोल्डन सा लेकिन हम इसको बहुत प्यारा सा सुनहरी कलर का जो गोल्डन होता है ना वो देंगे जैसे ही कलर आ जाएगा हम जो करेले हैं जो हमारी दूसरी तरफ हांडी तैयार हो रही है उसमें ऐड कर देंगे चले जी अब इसको हम उसमें डाल देते हैं चूल्हे को फ्लेंगे जो फ्लेम है वो हाई रखना है मीडियम नहीं करना स्लो नहीं करना क्योंकि हमारे पास अभी इसमें थोड़ी सी ग्रेवी है हमने इस ग्रेवी को खुश करना है और करेले डाल देंगे करेले डालने के बाद इसको अच्छे से हिला देंगे और करेलों को गलने तक इसमें पकने देंगे अब जी ये हमारा मेन इंग्रेडिएंट आ गया जी दूध दूध डालेंगे हम एक कप जो हमारे करेलों की कड़वाहट को बिल्कुल ख़त्म कर देगा और ये दूध हमने डालना है करेले डालने के बाद बिल्कुल एंड पे आप देख सकते हैं कि फ्लेम हाई है और सालन जो है वो तेज़ी से पक रहा है इसको हम अच्छे से पकने देंगे और एंड पर हम इसको थोड़ी देर का दम देंगे ताकि करेले जो हैं वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए उसके बाद हम इसको डिश आउट कर लूँगी तो चले आएँ अब हम इसको सर्विंग बॉल में निकाल लेते हैं ये मैंने जी सर्विंग बॉल में निकाल लिया है उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी भी अच्छी लगेगी अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट और शेयर कीजिएगा और दुआओं में याद रखिएगा नई रेसिपी के साथ फिर जल्द अज़ जल्द हाज़िर होने की कोशिश करूँगी आज कल कर वीडियो बहुत लेट आ रही है जी इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफिज़